अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, कैसे हैं सब लोग। आप सब लोग देखें आपका अपना टेक्नोमा। तो भाई लोग आज की वीडियो का टॉपिक बहुत सीरियस किस्म का टॉपिक है। ये है हमारे इस गेमिंग पीसी का टॉपिक। ठीक है, गेमिंग पीसी का टॉपिक, गेमिंग पीसी का टॉपिक, गेमिंग का टॉपिक। उसके अंदर मैं आप बहुत से सवाल उठते हैं कि 35,000 के अंदर एक बजट पीसी बिल्ड हो। बजट पीसी 35,000 एक बजट पीसी बिल्ड है कि आप गेमिंग की दुनिया में एंटर होना चाहते हैं। तो उसके अंदर मैं आपको बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करूँगा कि आप i5 के फर्स्ट जनरेशन या i3 की सेकंड जनरेशन के साथ एक GTX 1060 लगा लें। कि बहुत ज़्यादा आपके लिए जो है स्टटरिंग बोटलनेक वगैरह करेगा, बिल्कुल भी नहीं आपके गेम से। मैं आप वादा करता हूँ कि 1080p अल्ट्रा सेटिंग नहीं, हाई सेटिंग 60 FPS अचीव हो जाएंगे, 50 से 60 FPS के दरम्यान, यार कि आपकी गेम बिल्कुल लैग नहीं करेगी। तो अब मैटर्स करते हैं अपने प्रोसेसर मैट्रिक्स। तो सबसे पहले हम लोग जो है एक पीसी बाय करेंगे। ठीक है, बिल्कुल एक नॉर्मल पीसी बाय करेंगे जो कि होएगा एक i5 थर्ड जनरेशन के साथ, एक विद 8 GB ऑफ रैम, 400 वाट पावर सप्लाई, विद 1 TB हार्ड, 128 GB SSD एंड अ गीगाबाइट एंड अथूस और एनी मोबो। ठीक है, तो वो हम लोगों को पड़ जाएगा गाइस कीमत 20,000 के राउंड अबाउट। अगर आपको नहीं पता 20,000 तब शॉप्स चेंज करें। आप शॉप्स चेंज करें, या फिर अगर आपको शॉप्स चेंज करके अभी नई चीज़ें मिली तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप खुद एक बजट पीसी बिल्ड बनाएं, एक अपने पास खरीद के बना लें, क्योंकि 20,000 से अब नहीं जाता यार। अब ये मेरा पीसी पड़ा है कोर i7 4th जनरेशन, ये 30,000 में इस स्पेक्स में जो मैंने, क्योंकि कोर i7 4th जन है। ठीक है, तो अब मैं आपको रिकमेंड करने जा रहा हूँ ग्राफिक्स कार्ड। अब हमारी बात आती है ग्राफिक्स कार्ड की। तो ग्राफिक्स कार्ड में हम लोगों को बहुत ज़्यादा हम लोगों को जो प्राइस डिफरेंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक जगह से आपको GTX 1060 19,000 का मिल रहा है, उसकी अगली शॉप से आपको GTX 1060 25,000 का मिल रहा है। उसी कंडीशन में ये फ़र्क होता है गेमिंग का कि उस पर कितने लोड डाला हुआ है। अगर आपने GTA 5 हाई सेटिंग्स पे एक ग्राफिक कार्ड पे जो है यानी कि एक ग्राफिक कार्ड पे बहुत ज़्यादा टाइम चलाइए तो उस ग्राफिक कार्ड की ना लाइफ जो थोड़ी सी कम होगी, यानी कि उसको कहते हैं माइनिंग। इसको कहते हैं माइनिंग। मैं इसके अलावा डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। ठीक है, उसको कहते हैं माइनिंग। तो वो माइनिंग बहुत ज़्यादा होएगी उसके अंदर कि आपकी गेम बहुत ज़्यादा स्टटर करेगी। और वो जो न्यू मैं आपको रिकमेंड करूँगा 20,000 के अंदर एक कार्ड, वो 15,000 हमारे पास बाकी बचते हैं। 35 माइनस 20 हमारा पीसी अगर निकाल दो तो हमारे पास 15,000 बचते हैं। 15 में मैं आपको रिकमेंड करूँगा बेस्ट ग्राफिक कार्ड GTX 1050 Ti। ठीक है, ये बेस्ट ग्राफिक कार्ड होएगा यूज। ये सारा यूज मैं बना रहा हूँ आपको दो जो है ना पीसी। बट अगर मैं न्यू तो गाइस आपको i5 सेकंड जनरेशन में GTX 750 Ti न्यू हो जाएगा, जो कि आपको 720p लोएस्ट सेटिंग में 60 FPS मिलेंगे, लेकिन मैं हाईएस्ट सेटिंग की बात कर रहा हूँ, और 120/80 पिक्सल। ठीक है, तो उसके अंदर गाइस मैं आपको रिकमेंड करूँगा 1050 Ti यूज्ड में ले, जो कि 50,000 के राउंड अबाउट आपको बिल्कुल सही से मिल जाएगा। और उसके अलावा अगर आपको 50,000 के राउंड अबाउट नहीं मिलता है तो आप शॉप्स चेंज करें बार बार। अगर आपको वो भी मिलता है तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूँगा GTX 960 4 GB वेरिएंट, वो भी सेम टू सेम परफॉर्मेंस देगा, लेकिन अगर उसके साथ एक सेकंड जेन से ऊपर का प्रोसेसर लगा हुआ है। मैंने आपको रिकमेंड किया i5 थर्ड जेन, तो बेस्ट ग्राफिक कार्ड है गाइस, बेस्ट। मैं कह रहा हूँ बेस्ट ग्राफिक प्रोसेसर भी है, कार्ड भी है। i5 थर्ड जेन आपकी 1-2 साल और लग जाएगा, ये नहीं कहता। अब आप जाएंगे ना दूसरी वीडियो में आपको बताएंगे कि i5 सेकंड जेन के साथ जाओ 2500K, जो कि बहुत अच्छा प्रोसेसर है, लेकिन साथ अब जो GTX 1060 के साथ यार दोनों को ना कंपेरिजन में रखना होता है। प्रोसेसर भी बहुत अच्छी चीज़ है, ग्राफिक कार्ड भी। अगर आपका प्रोसेसर कम है, ग्राफिक कार्ड ज़्यादा है, तो बोटलनेक। अब बोटलनेक तो समझते हो ना, मैं आपको एक डेमो देता हूँ। तो गाइस ये एक बोटल है। अब देखें गाइस, अब ये बोटल है, इसके जो नीचे वाला हिस्सा वो प्रोसेसर है, ऊपर वाला हिस्सा ग्राफिक्स कार्ड है। अगर मैं इसके अंदर i5 थर्ड जेन लगाता हूँ, ऊपर ग्राफिक का 1050 क्या लगाऊंगा तो बिल्कुल सही से परफॉर्मेंस जाएगी, बिल्कुल कहीं पर अड़ेगी नहीं। खुली बोतल है ये। अब मैं आपको एक और डेमो देता हूँ। अगर हम लोग i5 की फर्स्ट या सेकंड जेन के साथ जाते हैं, ग्राफिक कार्ड भी अच्छा चूज़ कर लेते हैं, तो उसका आप डेमो देखो। तो गाइज ये भी एक बोतल है, और हमारे पास दो बोटल्स हैं गाइज, ये देखें। अब ये इस बोतल में से अगर आप पानी को फेंकोगे ना, पलटोगे, तो पानी बहुत तेज़ी से नीचे आएगा गाइज। और इस बोतल से पलटोगे तो पानी जितना यहाँ पर आएगा वो स्लो स्लो आएगा, क्योंकि इसका ऊपर वाला मुंह छोटा है। तो ये सिलसिला होता है हमारे ग्राफिक्स कार्ड और प्रोसेसर का। प्रोसेसर ने नीचे से पावर देनी होती है, ग्राफिक कार्ड ने ऊपर से खींचनी होती है। तो यही होता है, अगर आप लोग ग्राफिक कार्ड थोड़ा सा कम लगा लेते हो और प्रोसेसर थोड़ा अच्छा लगा लेते हो, तो ये अगर आप ग्राफिक कार्ड अच्छा लगा लेते हो, प्रोसेसर कम लगा लेते हो, फिर ये हो जाएगा। ठीक है, कम चीज़ जाएगी, लेकिन ज़्यादा चीज़ से फिर आपको परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। और अगर आप प्रोसेसर ज़्यादा लगा लेते हो, ग्राफिक कार्ड कम लगा लेते हो, तो फिर आपको FPS
हाई जाएंगे, आपके FPS यानी कि 60 चला गया, फिर आप जब कार ड्राइव कर कुछ भी कर रहे हो ना गेम में, तो एकदम आपका प्रोसेसर नीचे होगा, FPS आपके 10-15, फिर एकदम ऊपर, फिर नीचे है। इस तरह ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है गेम के लिए, आपकी ज़्यादा गेम ही छोड़ दो। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप सीधी लाइन पर चलें, इसलिए आप 35,000 के राउंड अबाउट अब आता है बजट जो है ना गेमिंग बजट, वो i5 थर्ड जनरेशन विद GTX 1050 लॉन्ग GTX 1050 with minimum specs 8 GB of RAM, 500 GB hard drive and 128 GB SSD and power supply anyone you want but must be 400 watt। ओके, अब चलते हैं बेंचमार्क्स की तरफ। बेंचमार्क्स आपकी स्क्रीन में दिए जा रहे हैं। तो बेंचमार्क्स देखने के बाद आपको यकीन तो हो गया होगा कि थोड़ा सा यार हम लोगों को अपना हाथ खोला रखना चाहिए, और मतलब जो अच्छी चीज़ है वही चीज़ करनी चाहिए। ठीक है यार, ये मेरी फर्स्ट वीडियो थी इस चैनल पे। अगर आपको कोई भी Q&A की वीडियो है तो मैं आप मेरा दूसरा चैनल व्लॉग्स ऑफ रहमान, जब मैं व्लॉगिंग करता हूँ, मैं तो बड़े अरसे का वहाँ पर व्लॉगिंग कर रहा हूँ, वो माशाल्लाह 1K से ऊपर हो गया है। ये भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि 2019 के एंड तक 5K सब्सक्राइबर्स इस चैनल के हो जाएंगे हमारे टेक रहमान स्क्वाड पे। ठीक है, ये हमारा ठीक है। तो उसके अलावा अगर आपको कोई भी रिलेटेड टेक का कोई भी रिलेटेड सवाल है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दूंगा, आप वहाँ पर नीचे पोस्ट करो, इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो भाई लोग सबसे पहले करो वीडियो को लाइक, उसके बाद सेकंड स्टेप पे आपको वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना, थर्ड स्टेप पे आपको बेल आइकन को क्लिक करना, फोर्थ स्टेप पे आपको अच्छा सा कमेंट करना, और फिफ्थ स्टेप पे शेयर कर दो यार। अब वो फिफ्थ स्टेप पे कंपल्सरी नहीं है, लेकिन यार ये चीज़ें प्लीज़ कर देना क्योंकि न्यू चैनल है तो ग्रो होना मस्ट है। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़।